हाय एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं मशरूम चिल्ली। ये बहुत ही अच्छा स्टार्टर है, सबको बहुत ही पसंद आता है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। मशरूम चिल्ली बनाने के लिए सबसे पहले हमने 18 से 20 मशरूम ले लिया है। इसको हमने क्लीन करके 4 पीसेस में डिवाइड कर लिया है, 4 पीसेस में कट कर लिया है। ऐसे ही आप मशरूम को क्लीन करके कट कर लीजिए और ड्राई कर लीजिए। हमने एक बाउल ले लिया है। बाउल में हम डाल देंगे 4 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, 1 टेबलस्पून मैदा या ऑल पर्पस फ्लोर, हाफ टी स्पून नमक या आप अपने ये स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर, आप व्हाइट पेपर भी यूज कर सकते हैं, 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 टीस्पून सोया सॉस। अब हम इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें पानी मिला के इसका एक थिक बैटर रेडी कर लेंगे। ये हमने थिक बैटर रेडी कर लिया है। अब इसमें सारे मशरूम्स ऐड कर देंगे और अच्छे से मशरूम्स को कोट कर देंगे। ये हमने मशरूम्स में सारा बैटर कोट कर दिया है। अब ये हम ऑयल में फ्राई कर लेंगे। मशरूम्स फ्राई करने के लिए मैंने एक कढ़ाई में तेल ले लिया है और तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। अब इसमें मशरूम डाल के मैं फ्राई कर लूंगी। देखिए मशरूम कितने अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, एकदम क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। मशरूम फ्राई करके हमने निकाल दिया है। अब मैंने एक कढ़ाई है, उसमें डाल दिया है 1 टेबलस्पून ऑयल। उसमें अब मैं डाल दूंगी 2 हरी मिर्च कटी हुई, 15 लहसुन बारीक कटा हुआ। इसको हम 1 मिनट तक पका लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 2 अनियंस क्यूब जैसे कटे हुए और 2 शिमला मिर्च क्यूब शेप में कटी हुई। इसको हम अच्छे से सॉटे कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे 3 से 4 मिनट के लिए। प्याज और शिमला मिर्च फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे 4 टेबलस्पून टमाटो सॉस, 2 स्पून सोया सॉस, 1 स्पून विनेगर। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मैंने एक बाउल में 1 स्पून कॉर्नफ्लोर और 4 स्पून पानी मिला के एक पेस्ट रेडी कर लिया था, वो मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको मिक्स कर लेंगे। अब हमने जो मशरूम फ्राई किए थे वो डाल देंगे इसमें। अब हम इसमें थोड़ा सा सॉल्ट डाल देंगे, ज्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि टमाटो सॉस और सोया सॉस में भी नमक रहता है। अगर आपको पसंद है तो आप इसमें चिल्ली सॉस भी मिला सकते हैं, 1 से 2 टेबलस्पून। अब मैं लास्ट में डाल दूंगी थोड़ा सा ब्लैक पेपर। एकदम अच्छी खुशबू आ रही है, एकदम अच्छे से ये पक गया है। अब इसको हम गरम गरम सर्व कर लेंगे। मशरूम चिल्ली इज रेडी टू सर्व। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, एकदम यम्मी है। आप अगर अपने पार्टीज में या अपने घर में बनाएंगे तो लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। तो इस रेसिपी को जरूर दीजिए एक ट्राई और हमें बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज हिट लाइक, सब्सक्राइब टू आवर चैनल फूडी दिल एंड शेयर दिस वीडियो विथ योर फैमिली एंड फ्रेंड्स। एंजॉय, हैप्पी ईटिंग।